मेरे पास इतने पैसे होते तो मैं बर्गर किंग के खा पाती। मेरे पास तो इतने पैसे नहीं है कि मैं किंग के खा। अरे छोटी लड़की तू यहाँ से भाग जा, वरना इस दुकान का मालिक तुझे छोड़ेगा नहीं। भाग जा जल्दी। अच्छा ठीक है भैया, मैं यहाँ से चली जाती हूँ। मुझे लगता है इस लड़की को भला बुरा नहीं बोलना चाहिए था। इस बोतल को उठाकर रख लेती हूँ। अरे छोटी लड़की, तुम्हें बर्गर खाना था तो ये बर्गर लो और खा लो। इसमें से पहले आधा निकाल कर इस कचोरी में रख देती हूँ और पिताजी को ले आकर खिला देती हूँ, क्योंकि पिताजी भुखाए होंगे। अरे गुड़िया बेटी, तुम ये क्या कर रही हो? मेरे को तंग मत करो, मेरे पेट में बहुत ही तेज दर्द हो रहा है। तुम यहाँ से चली जाओ, बाद में आना। लगता है गुड़िया बेटी चल गई। आराम से बर्गर को खा लेता हूँ। कितने स्वादिष्ट है, बहुत दिन के बाद खाने को मिल रहा है। दोस्तों ये बर्गर खाने में कितने स्वादिष्ट लग रहे हैं। दोस्तों आप लोग फटाक से वीडियो को लाइक